हेलो एवरीवन, ये मैंने नेचर एसेंस की द वाइटनिंग डायमंड फेशियल किट लिया है। ये कितने का पड़ा और कैसे स्टेप बाय स्टेप सारा फेशियल घर पे करें और अपना पूरा पैसा बचाएं। जी हाँ, कि ये सिर्फ 90 रुपये की है। मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है, फुल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे ब्यूटी एक्सपर्ट अरीबा, और उस पर फुल जाके वॉच करके आप सारा स्टेप 1 2 3 4 फॉलो करें और अपने स्किन पे पाएँ डायमंड सा निखार घर पे पैसे बचा के। जस्ट 100 पे मैं 1 बाय 1 वहाँ पे सारा फेशियल वाला वीडियो बना रखा है। तब तक के लिए बाय बाय।